मैम, मेरे बेबी को बहुत हिचकी आती है। ऐसा क्यों होता है? देखिए, हिचकी आना एक बहुत ही नॉर्मल फिनोमेना है। ये एक साइन होता है कि आपका बच्चा हेल्दी है और नॉर्मल हो रहा है। हिचकी आने के बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि बच्चे के पेट में हवा ट्रैप हो जाना, ओवर फीडिंग करना, फास्ट फीडिंग करना, या आपका बेबी प्रीमेच्योर पैदा हुआ था, तो उनमें भी हिचकी की प्रॉब्लम्स ज़्यादा होती हैं। सो ये हिचकी की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आप अपने बच्चे को रिपीटेडली बर्प कराइए, उसको ओवरफीड मत कराइए, धीरे-धीरे पेशेंस के साथ उसको फीड करें। आपको टेंशन नहीं करना है, एंग्ज़ायटी नहीं करना है, क्योंकि ये हिचकियाँ 10 से 15 मिनट में खत्म हो जाती हैं। नॉर्मली बेबी को हिचकी से कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन हाँ, अगर बेबी को हिचकी बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए हो रही है और उसको इस कारण से बहुत डिस्कम्फर्ट हो रहा है, तो डेफिनिटली आपको अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।